Hello bachcho, let's see this question. So the question over here says a student on a field trip suddenly felt breathlessness and started to sneeze very badly. Name this response and explain what is it is due to. So question में बोला है कि एक फील्ड ट्रिप के टाइम पे जो एक स्टूडेंट है उसको सडनली ब्रेथलेसनेस फील होने लग गई एंड ही और शी स्टार्टेड टू स्नीज वेरी बैडली. सो हमें इसमें पीछे कौन सा एक रिस्पॉन्स जुड़ा है वो बताना है. सो द की कॉन्सेप्ट हियर इज एलर्जिक रिस्पॉन्स. सो व्हाट हैपेंस इज कि एलर्जिक रिस्पॉन्स जो होता है कोई भी फॉरेन पैथोजन या फॉरेन चीज की वजह से हमारी बॉडी जो है वो एक एलर्जिक रिस्पॉन्स जनरेट करती है. सो जनरली हम ये या तो एलर्जेंस की वजह से होता है या फिर पैथोजेंस की वजह से. एंड काफी बारी क्या होता है एनवायरमेंट में काफी टाइप के एलर्जेंस प्रेजेंट होते हैं लाइक पॉलन ग्रेन्स. काफी बार बहुत लोगों को पॉलन ग्रेन से भी एलर्जी होती है. समटाइम्स जो डस्ट है वो भी एज अ एलर्जन एक्ट करता है एंड ये काफी बार लोगों को एलर्जिक रिस्पॉन्स जनरेट करता है. तो व्हाट हैपेंस इज कि हमारी बॉडी का एक मैकेनिज्म होता है सो दैट ये जो पॉलन ग्रेन्स या फिर ये जो डस्ट है एलर्जन है हमारी बॉडी को हार्म ना करे. जो हमारी बॉडी होती है ये क्या करती है, ये ट्रिगर हो जाती है एंड ये स्नीज करना या फिर काफी बारी रैशेस बोल लो, ये सब जो होते हैं ये एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है एंड ये रिस्पॉन्स जनरेट कर देती है इस टाइम पे. सो व्हाट हैपेंस इज कि अब हमने देखा ये जैसे ब्रेथलेसनेस है या फिर डिजीनेस है, तो ये सब जो होते हैं लेट्स से ब्रेथलेसनेस हो गई एंड हमारी जो डिजीनेस हो गई, ये अगर हम इनको कैटेगराइज करें तो ये आते हैं हमारे एलर्जिक रिस्पॉन्सेज में. ये हमारी बॉडी का मैकेनिज्म होता है. ये बॉडी का मैकेनिज्म होता है कैसे फाइट बैक करना है एलर्जेंस से. एंड इसमें क्या होता है अब देखा जाए तो ये प्रोटेक्ट करते हैं. ये एलर्जेंस को नेजल पैसेज में ही रोक देती हैं एंड ये बॉडी के अंदर लंग्स तक नहीं जाने देती. एलर्जेंस जो हैं बेसिकली वो लंग्स तक हमारे पहुंच ही नहीं रहे हैं. अदर सिम्टम्स ऑल्सो इंक्लूड इचिंग, रनी नोज, watery eyes. These are other common symptoms जो इन केसेस में देखे जाते हैं. अब अगर हम बोलें तो ये जो है जनरली एसोसिएटेड होते हैं टू एलर्जिक रिएक्शन और एस्थमा और एलर्जिक राइनाइटिस. बट ये जो मेनली होता है ये आता है हमारा एलर्जिक रिएक्शन में ही और जिसको हम एलर्जिक राइनाइटिस भी बोल सकते हैं. देयरफॉर ये जो है ये एक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम का. Therefore, the correct answer for this question is the allergic reaction. Hope you understood it well. Best of luck.